चोर को खांसी और संत को दासी मुसीबत में डाल देती हैं। प्यार देने से बेटा बिगड़े, भेद देने से नारी, लोभ देने से नौकर बिगड़े, धोखा देने से यारी। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित मिले तो चेला बनाओ, मन मिले तो मित्र बनाओ, नहीं तो वरना अकेला। राधे राधे, जय श्री कृष्ण। आप लोग कैसे हैं? कमेंट करके बताइएगा प्लीज़।